Hi students, this is KD sir from Shivam Education. Already we have done one trigonometric video, right? I hope you understood. And now we are going to see trigonometric ratios for different angles. Okay, let's see. Now we can find these trigonometric ratios mathematically as well as shortcut method. So first we will do it mathematically. Let's see, right? Suppose we will first see 45 degree, right? For 45 degree, if you see, if I take A, B, C, right? Let's say here, we will take angle B as 90 degree, A here and C. We will find side A, right? Now, if this is 90 degree and AB is equal to AC, AB is equal to AC, and AB is equal to AC, then angle A is equal to angle C, that is 45 degree, because it is isosceles right angle triangle. Okay, now let us see. Now as we know that first of all these both are equal, so let us take A is equal to A, BC is equal to A and AB is equal to A. Okay, now by Pythagoras, by Pythagoras we will get AC is equal to square root of BC square plus AB square. Okay, so this AC is equal to, you will get A square plus A square. Okay, and this AC is equal to root 2 A square, that is A root 2. So we got A root 2, right? Now you know that the ratio is, for sine A, if we see, sine A is equal to, right, sine A is equal to, this is opposite upon hypotenuse, right, that is BC upon AC. You will get A upon A root 2, that is A cut out here, 1 upon root 2. Right, similarly cos A is equal to, right, this we will get cos A adjacent, that is AB upon AC, that is once again A upon A root 2, that is cut A 1 upon root 2. See, here it is 1 upon root 2, here it is. So sin A for 45 it is 1 upon root 2, and for cos 45 also 1 upon root 2. तो ये था मैथमेटिकल वे, बराबर। अब हम थोड़ा सा शॉर्टकट मेथड, आप इसी तरह 30 और 60 भी ढूंढ सकते हैं। अब आपको मैं हिंट दे देता हूं, फॉर 30 और 60 यू कैन सी, यू जस्ट ड्रॉ ए इक्विलेटरल ट्रायंगल। इफ यू ड्रॉ ए इक्विलेटरल ट्रायंगल देन जस्ट ड्रॉ ए परपेंडिकुलर, दिस विल डिवाइड इनटू इक्वल, राइट, दिस इज सपोज ए बी सी, then this will become 90 degree, that is two right angle triangle will be there, ABB and ADC. Prove that these both triangles are equal, right? So they are, if you prove that, then you can find out what, suppose we take this is 2A because they are equilateral, so this will become A and A, and as it is equilateral triangle, this will become 30, this will become 60, this will become 60 and this will become 30. So you now you can find directly. Now one thing is remaining, that is in this right angle triangle you need to find the AD, right? AD में आपको find करके बता देता हूँ, फिर आप उसका direct ratio डाल देना, right? AD in triangle ADB, in triangle ADB अगर आप देखें तो AD is equal to square root of AB square minus BD square, right? This is the formula by Pythagoras. So this is, you will get 4A square minus A square, that is AD is equal to 3A square, that is AD is equal to A root 3. मिल गया? अब आप जैसे अभी इसके पहले किया था वैसे रेशियो डालोगे आपको फटाफट आंसर आ जाएगा। एक कोई भी ले लो, सपोज हम देखते हैं साइन 30 करना है, तो देखिए साइन 30 is equal to
का है, ये है साइन 30, तो साइन 30 क्या होगा, ऑपोजिट अपॉन हाइपोटेन्यूस, तो दिस विल गेट बीडी अपॉन एबी, तो ए अपॉन 2a, ये कट हो जाएगा 1/2, साइन 30 का वैल्यू आएगा 1/2, जो अभी हम लोग दूसरे शॉर्टकट मेथड से भी देखेंगे, राइट। सो दिस वे आप कॉस ए फाइंड कर सकते हैं, और साइन ए कॉस ए फाइंड करने के बाद आप टैन ए सेक ए ये सब फाइंड कर सकते हैं। ओके, लेट्स नाउ अब हम देखेंगे शॉर्टकट मेथड किस तरह ये सारा पूरा जो टेबल है, सारे डिग्रीज जो एंगल्स हैं वो 2 मिनट में कर सकते हैं, राइट, फाइंड आउट कर सकते हैं। तो लेट अस सी, फर्स्ट स्टेप 1 लिखेंगे हम लोग 0 1 2 3 4, क्या लिखेंगे सर, 0 1 2 3 4, तो लिख देते हैं, चलो 0 1 2 3 4, राइट। फिर स्टेप 2 लिखेंगे डिवाइड बाय 4, सबको 4 से डिवाइड कर दो, चलो राइट। स्टेप 3 लिखेंगे स्क्वायर रूट का पैसा, 0/4, 1/4, 2/4, 3/4, और ये 4/4, यहाँ खाली स्क्वायर रूट डाल दीजिए, स्क्वायर रूट स्क्वायर रूट स्क्वायर रूट स्क्वायर रूट, और ये स्क्वायर रूट। ओके चलो अब स्टेप 4, स्टेप 4 बताइए 0/4, कोई भी नंबर 0 के नीचे होगा वो हो जाएगा 0, राइट। नाउ 1/4, 4 का स्क्वायर रूट है 2, तो दिस विल बिकम 1/2, 2/4, 2 1 2 2 2 4, 1/√2, राइट। 3/4, √3 वैसे देगा, ये 2 हो जाएगा, दिस विल बिकम √3/2, और 4/4 दैट इज स्क्वायर रूट ऑफ 1, ये आपका आंसर है साइन ए का। अभी हमको खाली इसका आंसर लिखना है, चलो ओके राइट। 0 1/2 1/√2 √3/2 और 1, राइट। नाउ साइन है फाइंड हो गया, आपको कॉस ए फाइंड आउट करने की जरूरत नहीं है, इसके बाद के सारे अपने आप दे गए हो जाएंगे, कैसे मैं बताता हूं। साइन ए हो गया तो उसका कॉम्प्लीमेंट्री हो जाएगा, राइट, जो साइन 30 अगर 1/2 है तो वहां कॉस 60 1/2 होगा, सिंपल लॉजिक है। तो ये चीज याद रखना, तो आपको क्या करना है, वहां से रिवर्स से लिखना है, 1√3/2, 1/√2 बीच में आ रहा है इसलिए सेम रहेगा, 1/2 यहां चला जाएगा और ये 0 यहां चला जाएगा, इजी रहा, तो बस इस तरह करना है। लेकिन अब जो फाइंड आउट करना है थोड़ा सा सोच के एक दो में ध्यान से देखना, सेक ए मतलब 1/cos, 1/cos, राइट, तो 1/cos देखते हैं, 1/cos क्या हो जाएगा, 1/1 क्या हो जाएगा, 1 होगा, राइट। नाउ दूसरा √3, 1/√3/2, 1/√3/2 मतलब देखिए 1/√3/2, 2 ऊपर चला जाएगा, 2/√3 लिख दीजिए, राइट, ये क्या हो जाएगा, इसका रिवर्स लिख दीजिए √2, ये क्या हो जाएगा 1/2 क्या हो जाएगा, इसका रिवर्स लिख दीजिए 2, और लेकिन अब यहां क्या होगा देखिए, इट इज 1/0, 0/1 हो तो 0 लिख सकते हैं, लेकिन 1/0 अगर आता है तो नॉट डिफाइंड, क्या लिख दीजिएगा, नॉट डिफाइंड, समझ गए आप लोग, दिस इज नॉट डिफाइंड। वैसे ही अभी हम लोग cos a करते हैं, राइट, cos a में क्या होगा 1/sin a, वापस देखिए 1/sin a वापस आएगा 1/0, नहीं तो आप cos a के उससे भी इजी है, वहां से पूरा रिवर्स लिखे, sec a का रिवर्स cos a है, चलो नॉट डिफाइंड यहां लिख देते हैं, तो आपको फाइंड आउट करने की भी जरूरत नहीं, राइट, तो 2 यहां लिख दीजिए, √2 वही रहेगा, फिर उसके बाद 2/√3 यहां आ जाएगा, और ये 1 यहां हो गया, इजी है, राइट। नाउ द लास्ट टू आर रिमेनिंग tan a एंड cot a, एक फाइंड आउट कर दोगे तो दूसरा आप अपने आप रिवर्स लिखना है आपको। tan a में क्या होगा, sin a/cos a, देखो आपके सामने ही है, 0/1, मैंने बताया था 0/1 डिफाइंड है, मतलब 0 आ जाएगा,
right? Okay. Now 1/2 upon √3/2. Second floor, fourth floor, cut ho jayega. You will get 1/√3. 1/√2, √2, √2, cut ho jayega. You will get 1. √3/2 upon 1/2. Aapas 2, 2 cut ho jayega. You will get √3. और ये देखिए 1/0 है तो मतलब नॉट डिफाइंड, राइट? नॉट डिफाइंड. अब इसका रिवर्स लिखिए, चलो नॉट डिफाइंड, राइट? फिर √3, फिर 1, फिर इसके बाद 1/√3 और ये है 0. और दिस वे वी हैव फाउंड आउट both the way mathematically as well as shortcut method. I hope you understood. Or agar aapko ye video pasand aaye to please like, share or subscribe kijiye so that it reaches to number of students and they also get the benefit of this. Okay, thank you for the day. Bye.